ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਦੋਸਤੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਜਸ ਸਿੱਧੂ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਮੈਂ ਅਮਨਪ੍ਰੀਤ ਸਿੱਧੂ ਅੱਜ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਹਾਂ ਜੀ ਅੱਜ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਦਿਲੀ ਇੱਛਾ ਸੀਗੀ ਅੱਜ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਉਹ ਪੂਰੀ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਬਹੁਤ ਚਿਰ ਦਾ ਸੁਪਨਾ ਸੀਗਾ ਅੱਜ ਉਹ ਪੂਰਾ ਹੋਇਆ ਤੇ ਗੈਸ ਕਰੋਗਾ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਾਣੇ ਕਿਹੜਾ ਸੁਪਨਾ ਪੂਰਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਤੇ ਅਸੀਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਮੇਰੀ ਦਿਲੀ ਰੀਝ ਆ ਕਿ ਮੇਰੀ ਗੱਡੀ ਵਿੱਚ ਆਈਸ ਬਾਕਸ ਰੱਖਿਆ ਹੋਵੇ ਤੇ ਮੈਂ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਧੁੱਪੇ ਵਿਚਾਰੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਕੋਈ ਗਰੀਬ ਦੁਰਬਾ ਰਸਤੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਕੋਈ ਆਪਦਾ ਹਾਰਡ ਵਰਕ ਕਰਦਾ ਹੋਇਆ ਪਸੀਨੇ ਨਾਲ ਭਿੱਜਿਆ ਆਉਂਦਾ ਹਨਾ ਤੇ ਮੈਂ ਗੱਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਹੋਵੇ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੇ ਠੰਡਾ ਠੰਡਾ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਕੱਢ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਵਿਚਾਰਿਆਂ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਰਵ ਕਰ ਸਕਾਂ ਹਨਾ ਇਹ ਮੇਰੀ ਰੀਝ ਸੀਗੀ ਤੇ ਅੱਜ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਉਹ ਪੂਰੀ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਆ ਤੇ ਆਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਣੇ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਜਸ ਸਿੱਧੂ ਸਲੀਣਾ ਇਹ ਮੇਰੇ ਚੈਨਲ ਦਾ ਨਾਮ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਮੇਰੀ ਗੱਡੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਾਡਾ ਬਾਕਸ ਪਰ ਇਹ ਖਾਲੀ ਆ ਅਸੀਂ ਕੱਲ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਕੱਲ ਹੀ ਮਿਲਿਆ ਇਹ ਤੇ ਕੱਲ ਹੀ ਲਿਆਂਦਾ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਆਨਲਾਈਨ ਇਹਨੂੰ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਆਨਲਾਈਨ ਅਸੀਂ ਆਰਡਰ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਤੇ ਉਹਦਾ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਇਹ ਸੀਗੀ ਕਿ ਉਹਦੀ ਹਾਈਟ ਬਹੁਤ ਉੱਚੀ ਸੀਗੀ ਤੇ ਡਿੱਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਚੇਂਜ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਇਹਨੂੰ ਚੜਾਈ ਲੋਡ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੈ ਲਿਆ ਇਹਦੀ ਹਾਈਟ ਘੱਟ ਲੈ ਲਈ ਆ ਠੀਕ ਆ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਲਗਾਵਾਂਗੇ ਕੋਲਡ ਡਰਿੰਕ ਵਗੈਰਾ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਚੱਲੇ ਹਾਂ ਕੋਲਡ ਡਰਿੰਕ ਵਗੈਰਾ ਲੈਣ ਤੇ ਦੁੱਧ ਵਗੈਰਾ ਰੱਖਾਂਗੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਨਾ ਜਾਂ ਲੱਸੀ ਵਗੈਰਾ ਰੱਖਾਂਗੇ ਠੰਡੀ ਲੱਸੀ ਬੈਸਟ ਹੈ ਨਾ ਕੋਕ ਲਿਮਕਾ ਫੈਂਟਾ ਸਾਰੀਆਂ ਵਰਾਇਟੀਆਂ ਰੱਖ ਲੈਣੀਆਂ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਪਸੰਦ ਹੈ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਪਸੰਦ ਹੈ ਨਾ ਇਹਨੂੰ ਗੱਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੱਕਾ ਹੀ ਰੱਖੂੰਗਾ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕਦੇ ਗੱਡੀ ਲੈ ਕੇ ਜਾਊਂਗਾ ਕਦੇ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਰਸਤੇ 'ਚ ਟੱਕਰਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਗੱਡੀ ਰੋਕ ਕੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੂੰਗਾ ਕਿ ਥੋੜ੍ਹੀ ਗਰਮੀ ਤੋਂ ਰਾਹਤ ਦੇਣ ਦੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਇਹ ਮੇਰਾ ਬਾਕਸ ਆ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਚੱਲੇ ਹਾਂ ਕੋਲਡ ਡਰਿੰਕ ਵਗੈਰਾ ਲੈਣ ਅਤੇ ਮੈਂ ਤੇ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਚੱਲੇ ਮੰਮੀ ਵੀ ਚੱਲੇ ਕੁਛ ਹੋਰ ਕੱਪੜੇ ਲੈਣੇ ਸੀਗੇ ਕੱਲ੍ਹ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਵਲੌਗ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਬੇਟੀਆਂ ਜਾਂ ਐਡੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਮਾਤਾ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸੀਗੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੰਗ ਦੀ ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਕੱਪੜੇ ਲੈ ਕੇ ਨਹੀਂ ਗਏ ਸੀਗੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਕੱਪੜੇ ਕੁਛ ਹੋਰ ਲੈਣੇ ਆ ਵਿਚਾਰੀਆਂ ਵਾਸਤੇ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਸੀ ਬੱਚੇ ਬਿਲਕੁਲ ਛੋਟੇ ਆ ਅਤੇ ਕੁੜੀ ਆ ਤਾਂ ਵਿਚਾਰੀਆਂ ਉਹਨੀਆਂ 20 ਸਾਲਾਂ ਦੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਉਹ ਠੀਕ ਆ ਅਤੇ ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਰੱਖ ਲੈਂਦੇ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਨਾਲੇ ਇਹਨੂੰ ਫਿੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਹੋਰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਸ਼ੋਪਿੰਗ ਕਰਨੀ ਆ ਠੀਕ ਆ ਅਤੇ ਉਹ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਓਕੇ ਜੁੜੇ ਰਹੋ ਸਾਰੇ ਜਾਣੇ ਵਲੌਗ ਨੂੰ ਐਂਡ ਤੱਕ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਖਿਓ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਚੱਲੀਏ ਮਾਪੀ ਲਓ ਜੀ ਆਪਾਂ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਹਾਂ ਕੋਲਡ ਡਰਿੰਕ ਵਾਲੀ ਸ਼ੌਪ 'ਤੇ ਆਪਾਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬਾਏ ਕਰਾਂਗੇ ਇੱਥੇ ਹੋਲਸੇਲ ਰੇਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮਿਲਦਾ ਸਾਰਾ ਸਮਾਨ ਠੀਕ ਆ ਅਤੇ ਦੱਸਦਾ ਆਪਾਂ ਕੀ ਲੈਣ ਲੱਗੇ ਹਾਂ ਇੱਕ ਮਾਚਾ ਲਵਾਂਗੇ ਇੱਕ ਕੋਕ ਲਵਾਂਗੇ ਇੱਕ ਐਪੀ ਲਵਾਂਗੇ ਆਪਾਂ ਠੀਕ ਆ ਇਹ ਆ ਗਈ ਆ ਆਪਣੀ ਐਪੀ ਫਿਜ ਅੱਗੇ ਵਾਰ ਦੋ ਜਿੰਨੇ ਕੁ ਵੜਦੇ ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ ਸਮਾਨ ਹੋਰ ਵੀ ਲੱਦਣਾ ਡਿੱਗੀ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕੋਈ ਹੈ ਸਟੋਰ ਰੱਖ ਲਓ ਦੇਖ
देखो जिदा आ बाई का भिजा हुआ मुड़के नाल बट मैं हजे मेरे को ठंडा नहीं है मैं हजे बाई करना आया हुआ तो क्योंकि बर्फ वगैरह लैके आप आइस बॉक्स पावे फिर इदा का बंदा आप बाबा सुख रखे आप इदा का बंदा कोई नहीं लंघन देना। वेखो बाबे की कोई उम्र घोड़े दे काम कर रहा है ना तो बेचारा घोड़ा भी कितना हार्ड वर्क कर रहा तो बाबा वेख लो अपने आप बोरियां ठीक करता पाया उत्थे ठीक है। ये चीज़ा मैं बहुत होंगे मैं बहुत ये चीज़ों का ध्यान रखना मैं बेशक गड्डी बैठा हूं पर निगाह मेरी धरती के थले ही होंगी आ कि कौन की कर रहा कौन की आ रहा है ना वो सोच मेरी नहीं हैगी कि गड्डी गड्डी ए सी च बह के आप करते हैं अपने को गड्डिया होंगे व्डिया व्डिया ए सी च बैठे होंगे अंदर बैठे गाल ही गड्डी आने रेहड़े वाले रक्षे वाले तो उन्होंने वाली सोचना जरूर चाहिए कि यार जो गर्मी के इन्ना है ना वो बेचारे हार्ड वर्क करते हैं जी आप दो मिनट लग भी जाएंगे ए सी च बैठने कोई फर्क नहीं पैंदा गा ठीक है। ओके तो चलो ठीक है बई मैं समान रख लवा बिच ठीक है हेल्प लैके किसी की गर्मी बहुत ज़्यादा आते मैं ये सोचा सीगा कि कल तो स्टार्ट करांगे पर कल की नहीं वेख्या बई मैं हूँ ही मैं आइस वाला आप बंदा लभदे हाँ जितो बर्फ वगैरह मिल जाए आप हमने फिल कर देना अपना टैंक न ठीक है। कल तो नहीं चंगे काम की शुरुआत कल तो नहीं करनी अज तो ही करनी आ गर्मी बहुत हाँ बस हुई पई है मनप्रीत होनी शॉपिंग करते हैं मम्मा भी नाल उन्होंने उन्हें कपड़े वगैरह कुछ ले लेने से किसी को देने के लिए तो मैनू कहे तू उन्नी देर अपना टाइम बच जूगा तू जो अपने कोल्ड ड्रिंक वगैरह तुम लेने वो ले लो ठीक है। तो मैं वो ले लिया हूँ मैं अपने जो आइस बॉक्स लिया आप बर्फ फिल करा आप कोल्ड ड्रिंक लगावे ठीक है। तो आप बस घंटा क लंघे उतनी फिर पूरे चिल्ड हो जाएंगे है ना तो आप अज तो ही सेवा शुरू कर देनी है वाली है ना क्योंकि मैं तुम हमेशा कहना उन्होंने चंगे काम की शुरुआत कल तो ना छोड़ो अज ही कर दो है ना कल किसी ने नहीं देखा है ठीक है। तो इस करके मैं मौका नहीं गवाना चाहता रब ने मैं मौका दिता तो मैं हमने आइस फिल करके आप ही ला देना तो दो घंटे बजे ठंडे हो जाने आप जाते जाते आप वंटते जाना ठीक है। गर्मी बहुत ज्यादा आ जिदा मैं तुम्हें बाबा दिखाया सीगा इतने एक बाबा नहीं इतने लखा बाबे रोलते फिरते हैं बई बहुत बुरा हाल आ। चलो बई मैं आइस फिल कर ला ओके ठीक है जुड़े रहो सारे जाने। लो जी बर्फ वाला मिल गया सानू उम्मीद है इन्हों तो बर्फ मिल जाऊगी इन्हों सर बर्फ सेल करते पे ने बेचारे रेहड़ी वाले तो असं इस टाइम मोगे के मेन बाजार के मैं इस टाइम फिरदा हुआ देखो कि ज्यादा इतने हैगा वा है ना इन्हों को बहुत आइस है नहीं सी तो आइस नहीं हैगी करके तो फिर ये दूजा छेती छेती बुला रहे कि यार भी गाहक ना चल जाए क्योंकि मैं भी इतने बाजार की गड्डी खड़ना अलाउड नहीं है गा तो चलो मैं उन्ना देर मैं थोड़ा बच बह के गल्ला करता थोड़े दो मिनट ठीक है। भैन जी जिहड़े फिरदे ने ना वेखो किन्नी संघर्ष आ लाइफ दे विच ते उन्होंने जल्दी जल्दी फोन किया मैंने कहते वीरे जायो ना प्लीज़ तुम वीरे जायो ना प्लीज़ मैं बर्फ हमने मंगा दिनी हाँ उन्हें किसी ने फोन किया है भैन बर्फ बेचती है ठीक है जो तुम देखते पे हो उत्ते मैं फिर मेरा भी दिल नहीं किया गा इतने अलाउड नहीं गा हो सकता मेरा चलान ही हो जाए गड्डी का क्योंकि इतने गड्डी खड़ा करना सीधा 2000 का चलान आ बट 2000 का फिक्र नहीं गा भैन ने एक उम्मीद लाई है मेरे तो कि वीरे बर्फ मैं इतों लैके जाई हम छेर छेती फोन किया पता नहीं किनू कहती सी बई छेती छेती बर्फ लैके आ जा छेती छेती बर्फ लैके आ जा गाह खड़ा उठ ना जाए तो मेरा जी नहीं करता बर्फ तो मैं इतों लैके जाऊँगा जो मर्जी हो जाए तो ठीक है बर्फ भी मैं इतों लैके जाऊँगा पहली डिलीवरी भी इस भैन ही करूँगा मैं ठीक है। बेशक मेरे कोल्ड ड्रिंक गर्म ने तो बेशक मेरे कोल्ड ड्रिंक गर्म ने पर फिर भी कोई गल नहीं इन्होंने को बर्फ हैगी ला लैणगे तो पहला मैं इस भैन तो ही शुरुआत करूंगा आपके इस काम की ठीक है जी ठीक है। थोड़े जज्बाती बंदे हाँ तो एडजस्ट कर लिया करो थोड़ा जा ठीक है। तो बहुत दुख आ दुनिया के बहुत बाबे आ जोड़े धुप्पा के काम करते रुलते फिरते जिन्हों का काम कर जिन्हों का हजे टाइम नहीं है काम कर आराम कर उम्र है जिन्हों की है ना तो बहुत बाबे धुप्पे कपते हैं ठीक है। बोरिया चकते भारिया भारिया इन्नी गर्मी के मेरे अर्गा इतनी गड्डी च बैठ के भी देखो एक बाबा आ जा रहा उन्हें गल करता सी ना मैं कि बहुत दुनिया का इतने
दुखी तो दुखी लोग पए ने यार बहुत। चलो कोई गल नहीं बई, यही जिंदगी आ। चंगा लगता किसी अगे हाथ अड्डन नालों मेहनत करते ने, ये सब तो वधिया गल आ। बेशक बजुर्ग ने है ना, बेशक कोई भी गरीब आ मेहनत करता, किसी अगे हाथ नहीं अड़ता। असली लोड़वंद उही आ जिहड़ा अगे किसी अगे हाथ अड़ता, वह लोड़वंद नहीं हुंदा गा। जिहड़ा मेहनत करता आपदा, हाँ अपन पता लग जाता मेहनत कर रहा, बट फिर भी कुछ नहीं बन रहा, अपन पता लग जाता उस चीज का कि हाँ वाकई लोड़वंद आ। जे किते रोंदे नूं हसाया ये तां दस कहां, जे किते विछड़े नूं मिलाया ये तां दस कहां। पाटा होया जख्म जे कदे नहीं ओ सीता, तू एवें माला फेरी तू तां कख वी नहीं कीता, एवें माला फेरी तू तां कख वी नहीं कीता। ठीक आ, सवाल फिर आउंदा, हसदिआं नूं तां हसाउंदे बहुत आ, ते रज्जिआं नूं रजाउंदे बहुत आ, ठीक आ, दुखिआं नूं दिखाउंदे बहुत आ, ते बट कोई विरले हुंदे आ कि जिहड़े है ना कि दुखिया थोड़ा सुकून देने की हिम्मत रखते हैं, है ना। ठीक है, तो चलो भाई व्लॉग लंबा नहीं करना गा, तो अपनी बर्फ भी आ गई है। ठीक है, तो मैं आप करते हैं बॉक्स फिल। ओके सारे जे ना लगे भाई। देखो बहुत ज्यादा गर्मी है बाहर, ते खड़ना औखा हो गया, मुड़ के ना भेजेगा दो मिनट च। भाई नू मैं कहा तुसी बह गया भाई भी नाल ही बिठा लिया गड्डी च, मैं चल दे, एसी चलदा गड्डी च, हवा आ रही है ना, छड़ दी। बहुत ज्यादा गर्मी है, बहुत बुरा हाल है, खड़ा नहीं आंदा बादशाह। हां लो जी बर्फ आ गई है अपनी। ठीक है दोस्तों, अपना हो गया आइस बॉक्स फिल। ठीक है, तो हम एक घंटे के कहते बंब बुला देने। ठीक है, तो वधिया लगा कि खुशी मिली मन नू के यार है ना, जिवें भाई इन्नी गर्मी के बहुत ज्यादा शीशा से बेचारा भज गड्डी वाल नू आया, तो मैं तो पहला डीकदा सीगा। भाई देखो ठंडा लेके आया मेरे वास्ते। ये की भाई? नहीं भाई तुसी पियो यार। गर्म सीगा कोल्ड ड्रिंक,
ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੇ ਸੀ ਨਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਆਪਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੀ ਇੱਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਰਫ-ਬੁਰਫ ਪਾ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਆਫਰ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਬਾਈ ਤੂੰ ਵੀ ਗਰਮੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਹੀ ਕਰਨਾ ਤੇ ਕਮਾਏ ਆ ਪਿਆਰ ਵੰਡਾਂਗੇ ਤਾਂ ਪਿਆਰ ਹੀ ਮਿਲੂਗਾ ਬਾਈ ਨਫ਼ਰਤ ਵੰਡੋਂਗੇ ਤਾਂ ਨਫ਼ਰਤ ਹੀ ਮਿਲੂਗੀ ਠੀਕ ਆ ਚਲੋ ਮੈਂ ਪੀ ਲਾਂ ਤੇ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਹੰਨੇ ਰਵਾਨਾ ਪੈਂਦੇ ਓਕੇ लोहा चौक रहे हैं ठीक है आ देखो लोहा कट्ठा किया इन्होंने ये इन्हों का बच पाना पढ़ते नहीं गई ये कट्ठा कर दे लोहा देखो जिंदगी इन्हां दी जिंदगी है लोहा कट्ठा किया हो देखो बचपन इन्हों का लोहा कट्ठा करते रेंद खूंद कूड़ा काड़ा कर कट्ठा ये जिंदगी है इन्हों की खेड की उम्र आ हजे देख लो ते पढ़ते नहीं पुत इधर कट्ठा करते होंगे देख लो कि लोहा लगता होगा इन कि बेच दोगे तुम कि लगी पुत इदा की दुनिया भी पई है देखो आप कह दें असं उठे हाँ असी दुखी हाँ तो देख लो दुनिया दुखी तो दुखी पई है आ बचपन देख ला इन्हों का काम कर इतों देखो थोड़ा आ रह गया इतने हैलो लोहा रह गया थोड़ा इतों लोहा कट्ठा किया इन्होंने सिर्फ कणके हलो ये लोहा भी कादा वा तो 5-7 रुपए का बिकूगा मेरे हिसाब ना लो जी थोड़े कपड़े लेने से तो सू काफ़ी टाइम लग गया लैन से मन भी धोने काफ़ी टाइम लग गया तो मैं उन्हें देर थोड़ा दूजा काम कर लिया ठीक है तो आइस बॉक्स अपना बिच रखा हुआ है जी गड्डी दे जो अपनी सेवा परमात्मा ने लाई है वह आप नभाते आने रास्ते के
ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਇਆ ਬੱਚੇ ਦੇਖੋ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਉਮਰ ਆ ਕੋਈ ਉਹ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਕਿੱਦਾਂ ਉਹ ਮਿੱਟੀ ਰੋੜ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਤੇ ਵਿੱਚ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਉਹ ਕੰਨ ਲੱਭ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਲੋਹੇ ਦੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ 10 ਰੁਪਏ ਕਿਲੋ ਵੀ ਨਹੀਂ ਵੇਚਣਾ ਤੇ ਜਿੰਨਾ ਉਹ ਲੋਹਾ ਇਕੱਠਾ ਕੀਤਾ ਤੇ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਕਿਲੋ ਹੋਣਾ ਨਹੀਂ ਉਹ ਦੋਨਾਂ ਜਾਣ ਨੇ ਕੀਤਾ ਤੇ ਬੇਚਾਰੇ ਪੁੱਛੀ ਭਿੱਜੇ ਹੋਏ ਸੀ ਮੁੜ ਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਤੇ ਚਲੋ ਠੀਕ ਆ ਬਾਈ ਜੀ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਨੈਕਸਟ ਵਲੌਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਠੀਕ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਦੇਖ ਰਹੇ ਆ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਿਓ ਤੇ ਲਾਈਕ ਤੇ ਕਮੈਂਟ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਕਮੈਂਟ ਅਸੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਲਵ ਯੂ ਆ ਬਾਈ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਨੈਕਸਟ ਵਲੌਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ।